হাসিনাকে ক্ষমতাচ্যুত করার পর বাংলাদেশে হিন্দুদের অবস্থা অত্যন্ত সংকটজনক হিন্দুদের উপর হামলা মন্দিরে ভাঙচুর থেকে শুরু করে আগুন লাগিয়ে দেওয়ার মতো ঘটনা লেগেই রয়েছে সেখানে মূলত সংখ্যালঘু হিন্দুদেরই টার্গেট করা হয় প্রাণও হারিয়েছেন অনেকেই আর সেখানেই হিন্দুদের উপর অত্যাচার নিয়ে উদ্বেগ প্রকাশ করেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী তার সঙ্গে ফোনে বাংলাদেশের অন্তর্বর্তী সরকারের প্রধান মোহাম্মদ ইউনুসের কথাও হয়েছিল সেই সময় হিন্দুদের নিরাপত্তাকে অগ্রাধিকার দেবেন বলেও কথা দিয়েছিলেন তিনি অভিযোগ তা কার্যত করার কথা হয়েই রয়ে গিয়েছে আর সেখানে হিন্দুদের উপর অত্যাচার অব্যাহতই রয়েছে এই নিয়ে এবার সরব হয়েছেন উত্তরপ্রদেশের মুখ্যমন্ত্রী যোগী আদিত্যনাথ বাংলাদেশ নিয়ে বিরোধীদের এক হাত নেন তিনি তিনি বলেন वोट बैंक रोखा कर विरोधी आज जिस प्रकार के दृश्य दिखाई दे रहे हैं जिस प्रकार की बातें हो रही हैं जिस प्रकार की चीजें चल रही हैं आपने देखा होगा इन सबके मुंह बंद है बांग्लादेश की घटना पर कोई बोलना नहीं चाहता क्योंकि उन्हें भय है अगर वो बोलेंगे तो उनके वोट बैंक के सकते भी दिखाई देंगे उनके पैरों के नीचे की जमीन जिस पर वे लोग खड़े हैं वे अंगारे उनको ही जलाते हुए दिखाई दे रहे होंगे और इसलिए वे मौन हैं बोल नहीं सकते जो लोग दुनिया के अंदर अन्य मुद्दों पर बोलते हैं मुखर होकर के बोलते हैं उनको फिलिस्तीन दिखाई देता है लेकिन बांग्लादेश नहीं दिखाई देता उनको दुनिया के अंदर अन्य जगह दिखाई देती है लेकिन बांग्लादेश नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि -क्यों हम मंदिर तोड़े जा रहे हैं और हिंदू मारा जा रहा है संतों पर अत्याचार हो रहा है और इसीलिए हम सबको वर्तमान की इन चुनौतियों को देखना पड़ेगा याद करना उन्नीस के पहले बांग्लादेश भी भारत का हिस्सा था हमें यह नहीं भूलना चाहिए और 1971 में बांग्लादेश को बचाने में हमारे सैनिकों ने भी बलिदान दिया था हजारों सैनिकों ने बलिदान दिया था पाकिस्तान को मोकी खानी पड़ी थी पाकिस्तान के पिचानवे हजार से अधिक सैनिकों को भारत के बहादुर जवानों के सामने समर्पण करना पड़ा था और विश्व के इतिहास में विश्व के इतिहास में किसी भी सेना की सर्व सबसे बड़ी विजय थी जो उन्नीस में भारत की सेना ने करके दिखाया है तरह भारत एकमात्र धर्म होलो सनातन धर्म दुनिया के अंदर कोई देश ऐसा है कोई मत मजहब संप्रदाय ऐसा है जो ये कह सकता हो कि उनकी उत्पत्ति भी इतनी पुरानी भी हुई हो किसी के पास इतिहास? किसी के पास नहीं है बहुत कहेगा कोई 1400 साल का कहेगा कोई 2000 वर्ष का कहेगा कोई 2700 का कहेगा कोई 3000 वर्ष का कहेगा 3000 वर्ष पुराना दुनिया के अंदर कोई सेक्ट कोई संप्रदाय कोई मत और मजहब अपने आप को उससे पुराना नहीं बता सकता

কিন্তু যখনই হিন্দুদের উপর অত্যাচারের প্রসঙ্গ আসে তখন সবাই চুপ থাকে কারোর মুখ দিয়ে একটা কথাও বের হয় না আসলে বিরোধীদের মধ্যে মানবিকতা দিন দিন হারিয়ে যাচ্ছে প্রতিটা কাজের পিছনে তারা শুধুই রাজনৈতিক পায়দা তোলার চেষ্টা করে ব্যুরো রিপোর্ট বৃতম বাংলা